हेलो दोस्तों, मोबाइल टेक बॉबी के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मेरे पास सैमसंग का A53 5G मोबाइल आया हुआ है। ये पूरा डेड कंडीशन पे है। इसको जब मैंने DCPS पे रीडिंग चेक किया 65 पे जा रहा है। टिगर करने पे, टिगर छोड़ने पे रिटर्न हो जा रहा है। इसका CPU रिपोर्ट करेंगे। चलिए पूरा प्रोसेस देखते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए, मुझको सपोर्ट कीजिए। थैंक यू।